तो चलिए आज हम बनाएंगे आपके लिए एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। विंटर्स में ये बहुत अच्छी मानी जाती है। डिटॉक्स रेसिपी है, वेट लॉस है, पेट के लिए बहुत अच्छी है और बहुत इजीली बनती है। इसको बोलते हैं इंस्टेंट गाजर कांजी या इंस्टेंट बीटरूट कांजी, जो भी आप बुलाना चाहें। पर ये कांजी जो होती है ना, ये इसके बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करें आंटी ये रेसिपी। हाँ तो चलिए आंटी बताइए। ये मैंने एक गाजर एक बीटरूट ली है। अच्छा, इसको इस तरीके से काट लिया, लंबा लंबा। अच्छा, ऐसे पतली पतली लंबी लंबी काट लिए। लंबी लंबी काट ली। ये देखिए, ऐसे ही मैंने गाजर को पीसेस में करके इस तरीके से कट कर ली है। तो आप ये देखिए, गाजर और बीटरूट, और दोनों ही ऐसी चीज है ना आंटी जो सर्दी में आती है ना। आप सभी का स्वागत है जायका का तड़का में। तो हम आए विद द लवली मॉम मंजू सराफ आंटी के यहाँ। तो आंटी ये हर विंटर्स में बनती है? हाँ, हर विंटर्स में बनती और इसकी खासियत क्या है? एक्चुअली में ये पेट के लिए बहुत सही रहती है। हाँ, तो कांजी खानी ही चाहिए। कांजी पहले मैंने बहुत सुना है, नानी दादी के टाइम में भी वो बनाते थे। नियम से तो ये काली गाजर की बनती है। अच्छा, जो झारखंड बिहार में मिलती है, हमारे इस साइड में नहीं मिलती। अच्छा, तो झारखंड बिहार, हाँ, लाल गाजर से ही बना लेते हैं। अच्छा। तो देखिए, अगर आपको झारखंड बिहार के अलावा इतने सारे स्टेट्स हैं इंडिया में, अगर आपको काली गाजर नहीं मिले तो लाल गाजर से हम बना रहे हैं। अब क्या करेंगे आंटी? इसको हम लोग शीशी में डाल देंगे, कांच के बर्तन में ही बनाइए। अच्छा। हाँ। हाय तनुजा जी, मिनाज जी, ललिता जी, सुष्मिता जी, हेमंत जी, गुड टू सी ऑल ऑफ यू वाचिंग लाइव। बहुत इजी इसकी रेसिपी है, पर इसका एक प्रोसेस होता है बनाने का। और पहले के जमाने में ना ये बहुत यूज में करते थे आंटी। इनफैक्ट वो भी होता है ना कांजी वड़ा। हाँ, कांजी बड़ा कांजी वड़ा भी वही है, कांजी का ही होता है पानी इसमें। बस ये है कि गाजर और बीटरूट की कांजी बन रही है ना। ये बहुत तरह की कांजी, आलू की कांजी डाल दीजिए, मिर्ची की भी कांजी डालते हैं। अच्छा, ऐसे भी होता है। वो टेस्ट के हिसाब से बहुत अच्छी हाँ, हाँ। तो ये देखिए, अब मैं इसमें बॉईल किया हुआ पानी है। अच्छा, लेकिन ये देखिए, मतलब मैंने एकदम सुसुम पानी कर लिया। अच्छा, बॉईल किए हुए पानी को आपने इसको निवाया कर लिया। उसको मैं डाल दूंगी इसमें। अच्छा, तो पहले बॉइल्ड पानी को निवाया होने पे देखिए थोड़ा धुआं भी निकल रहा है। आंटी ने इसमें यहाँ पे इसको डाल दिया है। अब मैं इसमें नमक डालूंगी। ये देखिए, टेस्ट के अनुसार डालिए। इसमें नमक थोड़ा सा तो ठीक ही जाता है। हाँ हाँ। और ये काला नमक है। तो कितना आंटी? अच्छा, ये ब्लैक सॉल्ट है ये। हाँ। और ये पीली सरसों है। पीली सरसों? अच्छा, येलो सरसों जो अचार वाली होती है ना आंटी, वही ना? नमक टेस्ट के, लेकिन सरसों बहुत अच्छे तरीके से जाएगी, तभी वो परमानेंट हो पाएगा। हाँ। और ये काली सरसों है। अच्छा, 1 चम्मच भर के मैंने पीली डाली, 1 चम्मच काली डाली है। अच्छा, और टेस्ट के लिए मैं हल्की लाल मिर्च डाल दूंगी। अच्छा, ये थोड़ी सी डाली है, इसको हम लोग मिक्स कर देंगे। अच्छा। तो ये ना इंस्टेंटली रेडी नहीं होती है, ये मैं आपको बता देती हूँ। कविता जी, आपकी दादी भी बनाती थी, बहुत स्वाद लगता है। साधना जी, बिल्कुल सही कहा। थैंक यू नाना जी, थैंक यू शिल्पा जी, तमिलनाडु से। ये इस तरीके से होगी। हाँ, अब इसमें सरसों दिखने लगी ना काफी। हाँ, हाँ, हाँ। ये मौसम के हिसाब से होगा। अच्छा, अगर आप धूप में रखोगे तो 2 दिन में फर्मेंट हो जाएगी। 2 दिन में? हाँ, मौसम में। ओके। हाँ, तो आंटी 2 दिन में वो हो जाएगी। हाँ। ओके। और वैसे आंटी? वैसे अगर धूप किसी के आना है तो गर्म जगह रख दीजिए। अच्छा, वो भी 2 से 3 दिन में हो जाएगी। अच्छा, ओके आंटी। तो देखिए, यहाँ पर ना आप इसको आसानी से कर सकते हैं, बहुत इजीली ये हो जाता है। अब इसको आंटी 3 दिन के लिए फर्मेंट कर देना है। हाँ, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, तो देखिए, अब आप इसको 3 दिन के लिए धूप में रख दीजिए और आसानी से अब ये आपका हो जाएगा। बहुत इजी इसकी रेसिपी। और इसके फायदे क्या होते हैं? फायदे आंटी इसके आंटी जो बता रही थी वो ये होते हैं कि डिटॉक्स होता है, और फिर डिटॉक्स ये बहुत अच्छा होता है। तो देखिए, अभी तो धूप सब जगह ही आ रही है, राइट? तो आप आराम से इसको कर सकते हैं। तो आंटी, इसके फायदे क्या क्या है? डिटॉक्स है? डिटॉक्स है, पेट साफ कर हाँ, पेट साफ कर देता है आराम से। बहुत अच्छा। अच्छा, तो आंटी देखिए, अब ये हेल्थ के हिसाब से बहुत अच्छी रहती है। हाँ, हेल्थ के हिसाब से बहुत अच्छी है। अगर आपको अच्छा लगे, मेरे बेटे की रिक्वायरमेंट भी मैंने बनाई है। हाँ, तो देखिए, अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करिएगा। जो दिखता है वो ही बनता है जायका का तड़का में। अगर आप भी इसको बनाते हैं, नहीं बनाते तो इंक्लूड कर लीजिए, क्योंकि ना डिटॉक्स पेट के लिए बहुत अच्छी है। नानी दादी के टाइम की ये ड्रिंक है, बहुत आसानी से बनती है। और फिर उसके बाद आंटी, खांसी जुकाम सब में पी सकते हैं? एक क्वेश्चन है। गला खराब में नहीं पी सकती। गला खराब में नहीं पी सकते? क्यों?
क्योंकि खटाई आ जाती है ना। खटाई आ जाती है तो गले खराब में नहीं पीनी चाहिए, है ना। तो देखिए ये ना सालों का एक्सपीरियंस है जो बोल रहा है कि अगर गला खराब है तो ये नानी दादी के टाइम की ड्रिंक है। वैसे आप पीजिए जब अगर आप बिल्कुल फुल एपेटाइजर है। अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिए इस रेसिपी को। जो दिखता है वो ही बनता है जायका का तड़का में। बाय बाय एवरीवन।